आज दोस्तों मैं आपके लिए लेके आया हूँ मॉन्स्टर ट्रक रॉक ट्रैवलर का। और देखो, आप देख सकते हैं ऐसी कार निकलेगी इसमें। इसके डिज़ाइन से बहुत रॉक क्लॉवर इसकी स्पीड जो ये आपको सदर बाज़ार से सिर्फ 700 रुपये तक में मिल सकती है। तो अभी मैं इसकी अनपैकिंग करने वाला हूँ और आपको दिखाऊंगा कि ये कैसे कैसे इंस्टॉल कर सकती है। तो इसकी पहले मैं आपको सारी डिटेल्स दिखाऊंगा। तो आइए दोस्तों, अब मैं खोलता हूँ इसे। तो जब आप खोलेंगे तो एंड ये है हमारी कार। आप देख सकते हैं ये रियल गियर्स लगे हैं। और आप इसके टायर्स देखिए, रॉक क्लॉवर एंड पीछे से इसका लुक देखिए। और चाहे जितना इसे ये देखिए, इसके गियर रियल में वर्क करते हैं। इसमें यहाँ पे एक पूरी फुल बैटरी आती है। अभी यहाँ पे एक पेज भी लगा हुआ था, इसलिए अब मैं इसे खोल के दिखाता हूँ। ये बहुत हार्डली खुल देगा पर पेज हाँ खुल गया। तो अब आप देख सकते हैं ये निकली इसमें ऐसी बैटरी। इसके साथ एक चार्जर भी मिलता है, ये आप देख सकते हैं। ये निकल जाता है सॉकेट अगर आप इसे ये जो है ये तो आप देखिए हार्ड है। दोस्तों वीडियो थोड़ी सी गलत हो जाए, सॉरी।
सो सॉरी, मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ, पर मैं आपको पूरी चला के सारी चीज़ें दिखाऊंगा। कई लोग ऐसा करते हैं, वो चला के दिखाते नहीं, बस अनपैकिंग करके खोलते हैं। तो दोस्तों, अब मेरे पास 2 हाथ है, जिससे एक से मैंने कैमरा पकड़ रखा है और एक हाथ से मैं आपको ये खोल के कर रहा हूँ, तो थोड़ा सा हार्ड जाता है। तो अब इसे करते हैं बंद और इसे रखेंगे साइड में। हो गया। तो अभी इसे रखते हैं हम साइड में। अब हम खोलेंगे इसका रिमोट। इसमें देखिए पहले एक ये तो कोई काम की होती है, क्योंकि मैं दिखाता हूँ कि एक डब्बा ऐसा निकलेगा जिसमें ये निकले। इसका रिमोट आप देख सकते हैं। इसमें क्या होता है, अगर इसे पीछे करोगे इस क्लिप को, तो ये कार आगे जाती है। अगर आगे करोगे इस क्लिप को, तो कार आगे जाएगी। और हाँ, इसका ये एक स्टैंड है। अगर जो ये व्हील लगा हुआ है, इसे अगर आप आगे घुमाओगे तो कार राइट साइड जाएगी, पीछे करोगे तो कार लेफ्ट साइड। और इसमें तो आपको बैटरी मिलती है, पर इसमें आपको सेल डालने पड़ेंगे। हमने पेज खोल लिया, तो देखिए आप अभी सेल भी डले हुए हैं इसमें। तो अब मैं दिखाऊंगा आपको कि ये चलेगी कैसे। तो इसका ये बटन होता है ऑन ऑफ का। ये ऑन हो चुकी है और कार को भी ऑन करना पड़ेगा। इसका ऑन ऑफ का बटन यहाँ होता है। तो अब ये चल सकती है। ये देखिए आगे। 1 सेकेंड। रुकिए, कुछ बैटरी सही मिल चुकी है। ये नहीं चल रही। बड़ी हार्डली होगी। और बैटरी अभी मैं जोड़ता हूँ। हाँ, तो जैसा कि आपने अभी देख, इसकी बैटरी वो हो चुकी थी, हिल चुकी थी। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ। प्लीज स्टार्ट ऑन। तो आप दोस्तों, आज अभी मैं इस बैटरी को दिखाता हूँ। प्लीज़ 1 सेकंड, कैमरा मुझे ज़मीन में रखना पड़ेगा, तो कुछ होएगा नहीं। प्लीज़ सॉरी, आई एम सो सॉरी। प्लीज़ गेट अ मिनट। हाँ तो दोस्तों, अब ये लग चुकी है बैटरी सही से। इसकी बैटरी को थोड़ा सा जोड़ना मुश्किल होता है, इसके क्लिप
इसकी अब मैं अभी आपको चार्जिंग बैटरी दिखाता हूँ, जो आप कोई से भी चार्जर, फ़ोन के चार्जर से इसकी लीड लगा के कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख रहे हो ये बंद एंड ये ऑन है। ये देखिए ये गई। देखिए मैं आगे दबा रहा हूँ, पीछे कर रहा हूँ। तो अभी दोस्तों को ये इतना दिखा दिया मैं, और इसकी स्पीड मैंने पढ़ी थी। तो इसकी स्पीड थी 6 मीटर इन पर सेकंड की स्पीड थी। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे चलेगी। ये मुझे इसलिए करना पड़ रहा है क्योंकि एक हाथ में कैमरा है। इसकी स्पीड ये देखिए। अब मैं आपको दिखाऊंगा इसको साइड लेफ्ट कैसे कर सकते हैं। अब आप देखिए इसके आगे के व्हील्स हिल रहे हैं, इनसे होता है। मैं इससे कर रहा हूँ। मेरा एक हाथ में कैमरा है, जब भी मैं इसलिए इसे मोड़ के नहीं, पर मैं कोशिश देखिए। भाई तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना। अब मिलते हैं हम कल। थैंक यू, प्लीज़ सब्सक्राइब माय वीडियो। और हाँ एक बात और, ये इसके स्टैंड देखिए। ये मेरे पैर पे रुकिए, ये देखिए मेरे पैर पे ये नीचे। अब आपको तो देखे तो थैंक यू फॉर